आपकी स्पाइन एडजस्ट की थी अभी, तो ये कहाँ तक खींची थी, कैसा लगा था आपको? बस दे दो। सर एक्चुअली मैं हूँ तो यूपी बनारस से, बाकी बद्दी हिमाचल में काम करता हूँ। हिमाचल में तो बच्चे को तो बनारस से लाए या हिमाचल? नहीं, हिमाचल से साहब। हिमाचल से हमारी वीडियो देखी थी जी, वीडियो तो हिमाचल से। तो ये बच्चे जो पैर छोटा बड़ा आया है, पैरालाइज जो बच्चा आया है, जी जी, तो ये माँ के पेट से ही आया बच्चा? जी सर, बचपन से। देखिए हम वीडियो के माध्यम से कह रहे हैं, देखिए इसमें पैर इतना छोटा बड़ा हुआ है इसका, ये माँ के पेट से ही हुआ है। देखिए जी, दिखा, पास से दिखा बेटा। जी हाँ, ये तो आपको भी पता है कि बच्चा लंगड़ा के चलता है जी, और बच्चे का पैर छोटा बड़ा है और बच्चा माँ के पेट से ही है जी। देखिए सर, हम कोशिश कर सकते हैं और हम कोशिश में कोई कमी नहीं छोड़ती और हम सिर्फ दुआ कर सकते हैं कि बच्चा ठीक चले, बच्चे का पैर बराबर हो। अभी हम देखते हैं कि अगर हो सकता है कि बच्चे का पैर अभी भी बराबर हो, तो ये कोशिश करके देखते हैं कि बच्चे की क्या कंडीशन निकल के आती है। कितनी आवाज आई है? आपको काम लेंगे। निकल गई। देखो बॉडी को रिलैक्स और रिलैक्स, उल्टे हो जाए। स्पाइन एडजस्ट की थी अभी, तो ये कहाँ तक खींची थी, कैसा लगा था आपको? पूरा दर्द हो रहा था यहाँ तक। पूरी स्पाइन खींची है ना? पूरी स्पाइन एडजस्ट हुई है आपकी। आवाज आई थी कोई? बहुत तेज कटा कटा की आवाज सुनी थी तुम्हारे कानों में? ठीक है, फर्क तो आया है ना, डिफरेंस तो आया फिर। तो ये देखिए कुछ ऐसा लगता है? हाँ सर, फर्क तो कुछ हुआ। ठीक है, पहले सेटिंग में कुछ पैर बढ़ गया है, पहले यहाँ तक था ये जी, अब कुछ बढ़ गया पैर। ठीक है, और बढ़ाएंगे इसका। ठीक है, कुछ शरीर हल्का भारी कुछ लगा आपको? अच्छा ये बताओ, सुनो, जैसे हमने ट्रीटमेंट दिया है, शरीर तुम्हारा हल्का हुआ है या भारी हुआ है? हल्का हुआ है। पक्का? सच बता रहे हो? छठी क्लास में पढ़ते हो, 6 में? झूठ तो नहीं बोल रहे? पक्का? अगर आपका हल्का हुआ हो तो हम और पेशेंटों को ट्रीटमेंट दे सकते हैं। ठीक है, आपको बहुत बेनिफिट होगा और मैं समझता हूँ आप ठीक हो जाएंगे। ठीक है, आप ठीक है।